एवरीवन एंड वेलकम टू माय चैनल एनीथिंग एंड एवरीथिंग। मेरा नाम है प्रज्ञा और आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ें शेयर करने वाली हूँ। सर्दियाँ आ गई हैं और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है हमारे लिए अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करना सर्दियों से, ताकि उन्हें ठंड ना लग जाए। और अगर ठंड लग गई है तो अब क्या करना है, मेडिसिन्स पे ज़्यादा रिलाई नहीं करना चाहिए, क्योंकि मेडिसिन्स के साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं और सर्दी तो बच्चों को होती ही रहती है। तो कोशिश करेंगे कि उन्हें पहले से ही सर्दी होने से बचाने की कोशिश करें, और अगर हो गई है सर्दी तो उसके बाद क्या करें, क्योंकि बच्चे इजीली बीमार पड़ते हैं सर्दियों में, क्योंकि वो बिल्कुल भी अपना ख्याल नहीं रखते। हम कितना भी बोले फिर भी वो उन्हें स्वेटर पहनना पसंद नहीं है, ठंडी चीज़ें भी खाना चाहते हैं, सब कुछ करना चाहते हैं। तो हम अपनी तरफ से क्या प्रिकॉशंस ले सकते हैं, कुछ छोटे छोटे नुस्खे जो मुझे पता है, जो मैं फॉलो करती हूँ अपने बच्चे के लिए, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। पहले जो एक अपनी डेली रूटीन में आप शामिल कर सकते हैं वो होता है हल्दी वाला दूध अपने बच्चों को देना। ये बहुत ही कॉमन सा नुस्खा है जो हर किसी को पता है, लेकिन बच्चों के लिए थोड़ा मुश्किल होता है। तो मैं अपने बेटे को हल्दी वाला दूध ज़रूर देती हूँ। हर दिन तो वो नहीं पीना चाहता, लेकिन हर 2 दिन पे या एवरी अदर डे मैं उसको दे ही देती हूँ। तो ये है हल्दी वाले दूध की रेसिपी। हल्दी वाला दूध बनाने के लिए हमें चाहिए 1 ग्लास दूध, थोड़ी सी हल्दी, ज़रा सा काले मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा गुड़ का पाउडर। काले मिर्च मैंने घर पे ही कूट कर बना लिया है। और ये बस यही 4 इंग्रेडिएंट हैं जो लगेंगे। सबसे पहले पतीले में दूध गर्म करने के लिए रख देंगे, और जब दूध थोड़ा थोड़ा गर्म हो जाएगा तो उसमें हम हल्दी और काली मिर्च डालेंगे और उसे अच्छी तरह से स्टर कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे, और फिर इसे बॉईल होने देंगे। आप अपने बच्चे के हिसाब से ही डालें। काले मिर्च का टेस्ट बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, अगर उसको ज़्यादा सर्दी है और वो टॉलरेट कर सकता है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। हल्दी भी उसी पे डिपेंड करती है। तो ये अब दूध बॉईल होने लगा है, तो इसे 1 से 2 मिनट तक हम अच्छी तरह से बॉईल करेंगे, ताकि उसमें हल्दी और काली मिर्च के सारे गुण आ जाएं। ये देखिए काफ़ी कलर चेंज हो गया है। अब जब दूध उबल गया तो गैस को फ्लेम बंद कर देंगे और गुड़ वाला पाउडर ऐड कर देंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है। बच्चे बहुत स्ट्रॉन्ग टेस्ट नहीं टॉलरेट कर पाते हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा गुड़ का पाउडर यूज़ करती हूँ, ताकि वो थोड़ी सी मिठास आ जाए। और गुड़ सर्दियों में काफ़ी अच्छा भी होता है हेल्थ के लिए। तो ये मैंने दूध को निकाल लिया है। मैंने थोड़ा छान लिया है, क्योंकि मेरे बच्चे को वो हल्दी और जो दूध की मलाई है वो बिल्कुल नहीं पसंद। ठीक है। अच्छा नहीं है? थोड़ा थोड़ा अच्छा नहीं है। अच्छा, थोड़ा थोड़ा अच्छा नहीं है? हाँ। पी लो, बहुत हेल्दी है। चलो फिनिश करके दिखा दो मुझे। ये वाला मुच्छी बन गई है तुम्हारी। दूसरा एक बहुत ही सिंपल सा, इजी सा, फटाफट रेडी होने वाला नुस्खा है तुलसी वाला पानी। तुलसी का पौधा हर किसी के घर में होता है। तो मैं क्या करती हूँ कि अगर सर्दी हो गई है तो भी ये बहुत ज़्यादा असर करता है। कफ है तो बहुत ही ज़्यादा असर करता है, मेडिसिन से ज़्यादा मैंने इसे देखा है ये असर करता है। तुलसी वाला पानी अच्छा, अगर बहुत ज़्यादा कफ है तो भी अगर आप रेगुलर देते हैं तो वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। और इसमें कुछ भी नहीं करना है, बहुत ही छोटी सी रेसिपी है, बहुत ही सिंपल सी है, और टेस्ट भी अच्छा है। ऐसा नहीं है कि टेस्ट बुरा है, बच्चे पी सकते हैं। अगर एक बार में नहीं पीते हैं तो आप उन्हें थोड़े थोड़े देर में थोड़ा थोड़ा भी दे सकते हैं, बस उसको बार बार वार्म करना होगा। और ये फटाफट बनने वाला और बहुत ही ईजी नुस्खा है, जो कि सर्दियों में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ये भी मैं फ़ॉलो करती हूँ, और ये सारे नुस्खे आप बड़े भी फॉलो कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि स्पेशली बच्चों के लिए है। ये 2 छोटे छोटे ड्रिंक्स हैं जो कि मैं ठंडी के मौसम में अपने बेटे को देती हूँ, सर्दी से बचाने के लिए, और अगर सर्दी हो गई है तो उसके बाद भी। तो ये है तुलसी वाला पानी। इसे बनाने के लिए एक पतीले में मैंने 1 ग्लास पानी ले लिया है। इसे गर्म करने रखेंगे, और जब ये थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसमें कुछ तुलसी के पत्ते डाल देंगे। मैं श्याम तुलसी यूज़ कर रही हूँ। ये थोड़ा डार्क कलर का होता है और ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर आपके पास ग्रीन वाली तुलसी के पत्ते हैं तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये अच्छी तरह से बॉईल करेंगे 3 से 4 मिनट के लिए, और फिर इसे छान के गरम गरम सिप करके हमें पीना है। तुलसी वाला पानी हो गया, हल्दी वाला दूध हो गया। कुछ और छोटी मोटी चीज़ें होती हैं, जैसे कि शहद के साथ अदरक का रस, लेकिन वो बहुत ही गंदा टेस्ट करता है। मैं नहीं पी सकती तो मैं अपने बच्चे को कैसे पिलाऊंगी।
लेकिन अगर आपका बच्चा पीता है तो आप बेशक एक चम्मच शहद में थोड़े से फ्रेश अदरक का जूस निकाल के उसके साथ दे सकते हैं, या तुलसी पत्ते का रस निकाल के उसके साथ दे सकते हैं। ये सब बहुत इफ़ेक्टिव होता है। ये वो चीज़ें हैं जो कि अंदर से ट्रीट करेंगी बॉडी को। अब अगर बच्चे को सर्दी हो गई है, मेरा बेटा 5 साल का है, तो अगर और मैं बहुत जब से वो छोटा सा है मैं तब से ये फॉलो करती हूँ, जब से हुआ है। तो एक विक्स तो सब लोग यूज़ करते हैं, विक्स वेपोरब। इनफैक्ट 1 ईयर से कम उम्र के बच्चों को विक्स वेपोरब यूज़ करने नहीं देते हैं। आजकल मार्केट में बेबी रब अवेलेबल है, तो बेबी रब यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं घरेलू नुस्खों की बात कर रही हूँ, तो घर पे एक बहुत ही सिंपल सी चीज़ है कि आप सरसों का तेल लें, उसमें कुछ लहसुन की कलियाँ डालें, चाहे तो उसे थोड़ा सा क्रश कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी डालें, और उसे अच्छी तरह से पका लें। और फिर जब वो अच्छे से लहसुन बिल्कुल ऑलमोस्ट जल जाए, तब आप गैस को बंद कर दें, और तेल थोड़ा सा जब गुनगुना रह जाए तब आप उसे लगाएं बच्चे के तलवों पे और चेस्ट पे, और यहाँ पे ये जो एरिया होता है बच्चों का, वहाँ पे आप अच्छे से रात को लगा के और सॉक्स पहना के सुला दें। कि बहुत इफ़ेक्टिव है, बहुत हेवी, अगर बहुत ज़्यादा कफ है तो भी सर्दी के लिए ये बहुत अच्छा नुस्खा है, आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। तो ये थी कुछ छोटी छोटी चीज़ें जो कि आप इजीली अपनी डेली लाइफ में इनकॉर्पोरेट करके आप मेडिसिन से थोड़ा सा दूर रह सकते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो मैं फॉलो करती हूँ, मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। मुझे ज़रूर बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा, कमेंट करें, और मेरे वीडियो को अगर पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, ताकि आपको मेरी न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आती रहे। तो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड बी हैप्पी।